एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, हाय हेलो। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने परिवार के साथ सेफ होंगे। दोस्तों, जो आज की अपनी अपडेट रहेगी वो रहेगी राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड से रिलेटेड अपडेट रहेगी। अभी आपको नोटिस दिख रहा है 29/12, यानी आज का ही नोटिस आया, विज्ञप्ति है ये। दोस्तों, आपको पता है कि स्टेनोग्राफर संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2018 की है, जिसका परिणाम आपको पता है कि 23 नवंबर को डिक्लेयर किया गया था। लेकिन अभी उसका क्या होना है, हिंदी और अंग्रेजी का क्या होना है, स्टेनो टाइपिंग टेस्ट होना है, यानी हिंदी एंड इंग्लिश की शॉर्ट हैंड टेस्ट होना है, जो 10 जनवरी से लेकर 13 जनवरी के बीच में होगी। ठीक है, कब से लेकर कब तक होगा? 10 जनवरी से लेकर 13 जनवरी तक ऑनलाइन आयोजित कराई जाएगी। लेकिन इन्होंने जो नोटिस जारी किया, ये किस लिए जारी किया है, तो उन्होंने बताया है कि जो सामान्य वर्ग के अभ्यर्थी है या ओबीसी है या अति पिछड़ा वर्ग है, उनको तो 450 रुपये देने पड़ेंगे टाइपिंग टेस्ट से पहले। ठीक है दोस्तों, यानी आपको अपनी एसएसओ आईडी के ऊपर जाकर टाइपिंग के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। और ये जो 450 फीस है, जो जनरल कैटेगरी या ओबीसी है, उनको पे करने के बाद आपको शॉर्ट हैंड टेस्ट के लिए क्या होगा, एडमिट कार्ड प्राप्त होगा। यदि कोई कैंडिडेट सोच रहा है कि मैं सीधे ही एडमिट कार्ड आएगा, मैं शॉर्ट हैंड टेस्ट देने जाऊंगा, तो उसका एडमिट कार्ड नहीं आएगा। उसको सबसे पहले तो ऑनलाइन अप्लाई करना होगा अपने एडमिट कार्ड के लिए। यदि वो ऑनलाइन अप्लाई करता है और फ़ी पे करता है तो ही उसका एडमिट कार्ड आएगा। तो ये अलग अलग दे रखे हैं। जो SC ST है उनके लिए 250 रुपये का चालान है, जो पिछड़ा वर्ग है, जो आर्थिक रूप से कमज़ोर है, EWS है, उनके लिए 350 रुपये का चालान रहेगा। तो ये चालान आप पे करने के बाद ही अपना एडमिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। और ये इसकी जो लास्ट डेट है ना, वो 31/12 है। यानी आपको टाइपिंग के लिए अप्लाई करने के लिए 31/12, यानी आज 29 तारीख है और कल और परसों 2 दिन है आपके पास। तो आप जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दीजिए, जिन्होंने एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है स्टेनोग्राफर का, तभी आपका एडमिट कार्ड आपको प्राप्त होगा, अन्यथा आप शॉर्ट हैंड टेस्ट में नहीं बैठ पाएंगे। तो दोस्तों, ये जानकारी आपके साथ शेयर करनी थी। कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, कृपया हमें कमेंट करके बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।